तो दोस्तों मोबाइल रिपेयरिंग टूल में इस मशीन को बोलते हैं माइक्रोस्कोप। इस मशीन के काम की अगर बात करें तो मोबाइल की सर्किट पर लगे हुए छोटे छोटे कंपोनेंट्स जो होते हैं वो हम नॉर्मल आंखों से ठीक से नहीं देख सकते और इस मशीन की मदद से उसे आराम से देख सकते हैं। मान लो कि आपका फ़ोन पानी में गिर गया है और सर्किट पर शॉर्टिंग हो गया है, तो इससे हम नॉर्मल आंखों से देख नहीं सकते क्योंकि छोटे छोटे कंपोनेंट्स जो होते हैं मोबाइल के अंदर सर्किट पर लगे हुए वो हम नॉर्मल आंखों से देख नहीं सकते। तो माइक्रोस्कोप की मदद से हम पानी में गिरे हुए फ़ोन को आराम से देख सकते हैं, उसका शॉर्टिंग जो होता है वो